Guys, it's like 4 o'clock in the afternoon and still we are enjoying the party. Bachelor party is still on. And भाई आज का जो मतलब लाइनअप है बाइक इज़ लाइक रियली ऑसम. बहुत ज़्यादा खुशी हो रही दैट एवरीबडी इज़ प्रेजेंट टुडे इन द ग्रुप. सारे मेंबर्स यहाँ आज इकट्ठा हुए हैं एंड यू कैन सी दी ग्रेट बाइक लाइनअप. एंड हियर सम ऑफ द गाइज आर हैविंग फोटो सेशन विद द माइटी हायाबुसा. ये भाई की हायाबुसा है और वो कुछ फ़ोटो सेशन करवा रहे हैं. एंड हियर इज़ अवर DP द व्लॉगर, दैट्स Banelli GT. एंड दिस वन इज़ माई फेवरेट हार्ली स्ट्रीट ग्लाइड. आई लव दिस बाइक यार. मतलब इसका कंसोल देखिए आप, इंस्ट्रूमेंट इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आप देखिए. दिस लुक्स रियली कूल यार. मतलब इसके अंदर क्या क्या भरा हुआ है ये हार्ली ने. दिस लुक्स रियली ग्रेट एंड द बाइक कंडीशन इज़ लाइक प्रिस्टीन कंडीशन. भाई एकदम गजब वाली चमक रही है. एंड दिस आर और सम अदर बाइक्स ऑल्सो. ये देखिए हमारी एक फ्रेंड की इनोवा क्रिस्टा भी लगी हुई है, उन्होंने भी मॉडिफाई करवाई है. यहाँ भाई सब कुछ मॉडिफाई होता है. ये देखिए इसके स्कर्टिंग्स एंड एवरीथिंग. आई मीन जो बम्पर है दैट इज़ ऑल्सो चेंज, लाइट्स इज़ ऑल्सो चेंज, मैगविल भी चेंज किए हुए हैं. और भाई पूरी गाड़ी मतलब आपको अंदर कौन बैठा है कुछ पता ही नहीं चलेगा, इतना सब कुछ भरा पड़ा है. अभी हम लोग बाहर जाके क्या करेंगे, वहाँ से सारी बाइक्स जब जाएगी तब उसका भी एक शॉट लेंगे. ये देखिए सब फ्रेंड्स, आज कुछ लोग बाइक लेके आए हैं, कुछ कार्स लेके आए हैं, तो मैक्सिमम मेंबर्स आर विथ बाइक. तो दिस लुक्स रियली नाइस. और भाई बस आप ऐसे ही हमारी चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और वीडियो को बस एंड तक देखते रहिए. दिस विल बी अ वेरी नाइस व्लॉग. और भाई वहाँ जो हमारे फ्रेंड्स हैं दे आर एंजॉइंग द बैचलर पार्टी. मैं वहाँ तो आपको नहीं ले जा सकता बिकॉज आप समझ सकते हैं भाई जो बैचलर पार्टी वाली गॉसिप है वो आपको मैं आज नहीं सुना सकता. बहुत ज़्यादा मस्ती हो रही है एंड दे आर एंजॉइंग द पार्टी एट द नेक्स्ट लेवल. ये देखिए अपना हेलमेट. तो नाउ एवरीबडी इज़ गेटिंग गेयर्ड अप. अब हम यहाँ से सब बैक टू होम, बैक टू पैवेलियन. बैचलर पार्टी अभी फ़िलहाल ख़त्म हो गई है एंड वी ऑल आर लिविंग फॉर आवर डेस्टिनेशन, दैट इज़ आवर होम. दैट्स फैट बॉय. फैट बॉय ऑल्सो साउंड्स ग्रेट. ये देखिए निंजा 1000 का एग्जॉस्ट नोट देखिए आप. इन्होंने ये दिस इज एग्जॉस्ट टिप फॉर कार. ये कार का ही एग्जॉस्ट टिप लगाया हुआ है. ये देखिए दिस इज नॉट एन एग्जॉस्ट, ये लोकल एग्जॉस्ट नहीं है. इन्होंने ये लोकल एग्जॉस्ट नहीं लगवाया. दिस इज एन कार जो एग्जॉस्ट टिप आता है कार का वो लगाया है. मतलब गजब वाला इनोवेशन किया हुआ है भाई. ये देखिए दिस लुक्स कूल. साउंड्स ग्रेट भाई. कार का एग्जॉस्ट टिप जो लगा है दैट लुक्स रियली ग्रेट और साउंड भी बहुत ज़्यादा बढ़िया दे रहा है. This one with the screaming eagle. That's Banelli का भी साउंड भाई क्या कहना. योशीमुरा साउंड हायाबुसा में लगे हुए योशीमुरा. This also sounds great. And
that's the smallest rider in our group. भाई तेरी बाइक एक बार चालू तो कर ले. It's having great sound. He is the youngest owner of Harley in our group. अपना स्टॉक एग्जॉस्ट बिल्कुल साइलेंट हो गया है. आई मीन द बाइक टोटली साइलेंट. ओह, दिस आल्सो साउंड्स ग्रेट. सी भाई, एवरीबडी इज रेडी विद द गेज और हम लोग बस अभी यहाँ से निकल रहे हैं. तो बस गाइस, हम लोग अभी हमारे घर के लिए निकल गए हैं और आगे सारी बाइक्स जा रही है. मैंने उनको आगे इसलिए जाने दिया ताकि आपको सारी बाइक्स मैं दिखा पाऊँ. सो दिस आर ऑल बाइक्स. That's Benelli 600i. That's Fat Bob. मतलब आज जो मज़ा आया है ना भाई, मतलब ये बयान नहीं कर सकता यार. दोस्तों के साथ मतलब पूरा दिन कहाँ बीत गया पता ही नहीं चला. और भाई आज सब लोग प्रेजेंट थे, हमारे ग्रुप के सारे मेंबर्स. तो दैट वाज रियली ग्रेट फॉर अस. मतलब जो हमारे बाइक का नाम है यूनिट राइडर्स क्लब, आज हमारे ग्रुप में बहुत ज़्यादा यूनिटी दिख रही थी. एंड ऑल वर प्रेजेंट बिकॉज आज सबको कोई काम नहीं होगा तो आज सब इकट्ठा हो पाए हैं. भाई मैं इसके ज़्यादा पास नहीं जाना चाहूँगा स्ट्रीट लाइट के, बिकॉज़ भाई उसमें जो सॉन्ग्स बज रहे हैं वो शायद हमारे व्लॉग के लिए थोड़े रिस्की है, बिकॉज़ दे कैन मतलब उसके वजह से कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकती है. तो मैं ज़्यादा दूर
ही रहना पसंद करूँगा बाइक से, पास जाने में मज़ा नहीं है। और भाई एक साथ जब निकलते हैं ना तो यू गेट डिफरेंट रिएक्शन फ्रॉम द पीपल्स, आई मीन दैट गिव्स एन एड्रेनलिन रश टू दी बॉडी। खून गर्म हो जाता है, मतलब सब बाइक को निहारते रहता है, एंड दैट्स द बेस्ट पार्ट ऑफ द बाइक्स, इनलाइन 4 बाइक्स, बिकॉज इट हैव ग्रेट साउंड। जो इनलाइन 4 वाला साउंड है वो सही में इट लुक्स रियली, इट साउंड्स रियली ग्रेट। एंड दिस इज अ स्मॉल टाउन, तो इसकी वजह से ऐसे में रिएक्शंस आपको बहुत ज़्यादा मिलते हैं। ये देखिए, I mean reactions and reactions, nothing else. People just stare at us. मतलब इतना बड़ा कलेक्शन देखना for them, it's a so many reactions from people, you can see। मतलब भाई आज तो 100 में से 100 वाले रिएक्शंस हैं। भाई ऐसा है कि आज कौन सी बाइक देखें, पब्लिक को ये एक साथ सब बाइक जा रही है तो भाई किसको देखे किसको ना देखे वही हो रहा है सबको। भाई स्ट्रीट लाइट से दूर रहो, दूर रहो, दूर रहो। आई लव दिस बाइक यार, पर क्या करें, हमारे व्लॉग्स के लिए थोड़ा सा रिस्की है। और ये देखिए भाई हमारे जीटी की बहन, मतलब जीटी इट्स अ मैचो गाय, तो ये उसकी छोटी बहन ही हुई है। दिस ऑल्सो साउंड्स ग्रेट विद एक्सेल, हैड अ ग्रेट साउंड। I mean, it's having a great sound. और बस हम लोग भरूच पहुंच गए हैं, थोड़ी देर में घर पर पहुंच जाएंगे। संडे का दिन है, दुकान सारी बंद है, पर पब्लिक रोड पे है भाई। अभी शाम का टाइम है, घूमने निकलेगी। कोरोना गया भाड़ में, लोगों का अब तो यही है, मतलब अभी लोगों को कोरोना पे से बिल्कुल डर उठ गया है, पता नहीं क्यों। शायद जो कोरोना वायरस है उनकी इंटेंसिटी कम हो गई है। और भाई अपने इंडिया वालों के इम्यून सिस्टम का तो क्या कहना, मतलब अपने यार हर मुश्किल दौर से गुजर चुके हैं। आई मीन हम लोग हर रोज़ दिन की कितनी धूल खा जाते हैं, कितना धुआं खा जाते हैं भाई। साउंड पॉल्यूशन से भी हम लोग बहुत ज़्यादा आदी हो गए हैं। तो हम लोग को क्या होने वाला है, हमारे इम्यून सिस्टम बहुत, हम लोग को हर रोज़ रात को दिन भर के, आई मीन दुनिया भर के मच्छर काट लेते हैं। तो भाई क्या होने वाला है हम लोग को, पब्लिक यही सोचती है। मतलब इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई है, उसकी वजह से अब जो कोरोना की इंटेंसिटी है, जो कोरोना वायरस है उनकी इंटेंसिटी है वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है। भाई मेरे को तेज़ चलानी पड़ रही है बिकॉज टेम्परेचर 93 डिग्री हो गया है। थोड़ी थोड़ी देर पे मेरे को रेस करना पड़ रहा है बाइक। ये सिटी के लिए ठीक नहीं है, पर क्या करेंगे भाई, घर तो पहुंचना पड़ेगा। तो बस भाई आज का व्लॉग यहीं तक का रखते हैं। अगर आपको आज का व्लॉग पसंद आया हो तो भाई
थम्स अप का बटन दबा के जाइए और डिसलाइक का भी ऑप्शन है ही वहाँ, तो आप वो भी दबा सकते हैं। और जो भी कमेंट करना चाहे, मैं वापस एक बार याद दिला दूँ, नेक्स्ट व्लॉग से हम लोग जो ये व्लॉग मैं पोस्ट करूँगा उसमें आप कमेंट ज़रूर करना, ताकि मैं दूसरे की चैनल प्रमोट कर सकूँ। बिकॉज़ मेरे जो दूसरे छोटे सब्सक्राइबर्स हैं उनको कुछ हेल्प मिल पाए मेरी वजह से। भाई 2, 4, 5 सब्सक्राइबर जो उनके बढ़ रहे हो मेरी वजह से, आई विल डू दैट नीडफुल टू देम। तो भाई अगले व्लॉग से आप कमेंट ज़रूर करना, और भाई बस हमारी चैनल को आप सब्सक्राइब करके ही जाना, अच्छे अच्छे कमेंट्स लिख के जाना, और भाई अपना वीडियो फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना। तो बस इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। टाटा, सी यू, बाय बाय।